हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? पुष्पादा लर्निंग सेंटर में आपका वेलकम है। तो बच्चों, आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं? हमने लास्ट वीडियो में क्या सीखा था? ए आर साउंड सीखा था, है ना? ए आर साउंड सीखा था, है ना? आपने उसकी प्रैक्टिस की? उसकी प्रैक्टिस करनी है बच्चों, ठीक है? और साथ साथ स्पेलिंग्स भी याद करनी है ना? हमें ये टारगेट बनाना है कि हम रोज़ 10 वर्ड्स को इसकी हमें स्पेलिंग्स हम याद करेंगे, ठीक है? इंग्लिश में बेटा ऐसा है कि कुछ चीज़ें कुछ वर्ड्स जो है जो हम साउंड के अकॉर्डिंग बोलते हैं, है ना? मगर कुछ चीज़ों को हमें याद करना पड़ता है, मतलब कुछ वर्ड्स को हमें याद भी करना पड़ता है ना? तो इसमें आप कुछ याद भी करेंगे और कुछ साउंड के अकॉर्डिंग आप उसको पढ़ेंगे भी और रीडिंग करना भी सीखेंगे, ठीक है बच्चों? तो आज हम ए वाई साउंड सीखेंगे, ठीक है? कि हम ए वाई साउंड को कैसे बोलेंगे, ठीक है बच्चों? तो चलिए बच्चों, वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए, ये क्या लिखा है? ए वाई। ए वाई मतलब इसका कैसा साउंड है? ए। कैसा साउंड है? ए वाई को हम कैसे बोलेंगे? ए, ठीक है? जैसे यहाँ पे कुछ बच्चे देखिए खेल रहे हैं, है ना? यानी ये क्या कर रहे हैं? प्ले। खेल रहे हैं ना? तो खेलने को हम इंग्लिश में बोलते हैं प्ले, है ना? मगर हम इसको बोलेंगे कैसे, है ना? इसका स्पेलिंग्स कैसे स्पेलिंग्स को कैसे पढ़ेंगे या कैसे याद करेंगे? जैसे ये देखिए, ये पी है ना? तो पी से प होता है और एल ए वाई ले हो गया। ए वाई का क्या साउंड है? ए। ए वाई का क्या साउंड है? ए, है ना? तो पी एल से प्ल, पी एल से प्ल और ए वाई जोड़ा तो प्ले। ए वाई साउंड का क्या, इसका ए वाई को क्या कैसे बोलेंगे? क्या साउंड है इसका? ए। तो पी एल ए वाई को हम क्या बोलेंगे? प्ले। ये क्या था? प्ल, है ना? प्ल। यहाँ ये देखिए, ये क्या है? स्प। ये क्या है? प्र। ये क्या है? ट्र, है ना? तो इसको हमें ए वाई के साथ जोड़ के वर्ड बनाना सीखना है, ठीक है बच्चों? जैसे ये है पी एल से प्ल, प्ल में ए जोड़ा तो क्या बन गया? प्ले, ठीक है? तो पी एल ए वाई प्ले, ठीक है? वैसे ही ये देखिए यहाँ पे एस ए वाई, तो एस का साउंड क्या होता है? स में हमने ए जोड़ा तो क्या बना? से, है ना? तो ये क्या है? से मतलब कुछ कहना, ये कुछ कह रहा है ना इस पिक्चर में। तो से स में ए जोड़ा, है ना? तो बना से, ठीक है? ये नेक्स्ट वर्ड देखिए बच्चों, ये है टी आर ए वाई, है ना? तो टी आर से ट्र, टी आर से ट्र और ट्र में ए जोड़ दिया तो क्या बना? ट्रे, है ना? ये इसका ए साउंड है और ट्र में ए जोड़ा तो ट्रे, ठीक है? आपको मेरी बात समझ में आ रही है बच्चों? इसको जब प्रैक्टिस करोगे ना, बार बार पढ़ोगे, फिर आ जाएगा आपको पढ़ना, ठीक है? तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है? बस मन लगा के पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है बच्चों? और देखना आप लोग रीडिंग करना सीख जाएंगे, ठीक है? ये देखिए, ये क्या है? डब्ल्यू ए वाई। व का, ये डब्ल्यू का साउंड क्या होता है? व, ठीक है? जब व में ए जोड़ा तो क्या बना? वे। डब्ल्यू ए वाई वे। ये देखिए, ये क्या है? स्प्रे। कैसे पढ़ा हमने स्प्रे? एस पी से क्या बना? स्प, है ना? एस पी से क्या बना? स्प। और आर में हमने ए वाई जोड़ दिया तो आर में ए जोड़ा तो क्या बना? रे। आर में हमने ए जोड़ा तो बना रे और स्प में रे जोड़ा तो स्प्रे, है ना? इजी। देखिए, स्प्रे, आर ए वाई रे हुआ और ये हो गया स्प, तो स्प में हमने रे जोड़ा तो बन गया स्प्रे। क्या बना? स्प्रे, ठीक है बच्चों? ये देखिए, सेम यहाँ पे भी देखिए, पी आर ए वाई, ये क्या है? ये क्या कर रहा है? प्रे कर रहा है ना? तो प्रे कैसे लिखेंगे? पी का साउंड क्या होता है? प
और प में RAY हमने यहाँ क्या सीखा था, रे, RAY रे। तो पी में पी के साथ जब रे जोड़ दिया तो बन गया प्रे। ठीक है, समझ रहे हैं बच्चों आप लोग। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये देखिए, ये क्या वर्ड है, ये है FAY फे, FAY फे। F का साउंड क्या होता है, फ में जब ए जोड़ा तो फे। NAY ने, न में एन का साउंड ना होता है तो न में ए जोड़ा तो ने। एस में ले जोड़ा, यहाँ पे देखिए SLAY, तो SL से स्ल, और स्ल में ए जोड़ा तो क्या बन गया, स्ले। या तो आप इसको ऐसे पढ़िए कि LAY ले हुआ, ले में हमने एस आगे जोड़ा तो बन गया स्ले। आप समझ रहे हैं बच्चों इसको कैसे रीडिंग करना है। आगे देखिए बच्चों, ये है MAY, क्या बना, मे। एम का साउंड म होता है, म में ए जोड़ा तो मे हो गया। सेम ये देखिए RAY रे, यहाँ पे रे पढ़ा था ना हमने, वही रे, ये था ना RAY रे। र में ए जोड़ा तो रे। ब में बी का साउंड क्या होता है, ब, तो ब में ए जोड़ा तो क्या बना, बे। JAY, ये क्या है, जे का साउंड क्या होता है, ज, तो ज में जब हम ए जोड़ा तो बन गया जे, है ना। ये देखिए BRAY ब्रे, कैसे बना ब्रे, बी का साउंड ब, है ना। और RAY क्या पढ़ा था हमने, RAY रे, ये पढ़ा था ना हमने रे। तो जब बी में हमने रे जोड़ा तो क्या बना, ब्रे। आप ऐसे भी बोल सकते हो, और नहीं तो BR से ब्र हो गया, ब्र में ए जोड़ा तो ब्रे। आप ऐसे भी पढ़ सकते हो। ठीक है, ये देखिए, ये है HAY हे, HAY हे। ये देखो बच्चों, हमें जो इजी है, ठीक है, हमें जो इजी लग रहा है, हम जो समझ पा रहे हैं वैसे ही रीडिंग करनी सीखनी है। जैसे यहाँ पे मैंने इसको बोला, ब्र में ए जोड़ा तो ब्रे हो गया, या बी में रे जोड़ा तो ब्रे हो गया, है ना। तो जब आप प्रैक्टिस करोगे ना बच्चों, तब आपको पढ़ना आ जाएगा। ठीक है, जैसे ये GRAY क्या बना, जी का साउंड ग होता है, ग में रे जोड़ा तो ग्रे हो गया। FRAY फ्रे, फ में रे जोड़ा तो फ्रे हो गया। और SAY से, स में ए जोड़ा तो से हो गया। कितना आसान है बच्चों रीडिंग करना, है ना। मगर ये सिर्फ प्रैक्टिस से आएगी। जब तक आप लोग प्रैक्टिस नहीं करोगे रीडिंग करना नहीं आएगी। प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ पे देखिए, ओके बच्चों, आप लोगों को दिख रहा है, एक सेकेंड ना, यस, अब दिखा आप लोगों को, हाँ। तो यहाँ देखिए, ये देखिए कुछ पिक्चर है, ये क्या कर रहा है, प्रे, है ना। तो हम यहाँ लिख देंगे वाई, PRAY, प्रे कर रहा है ना, प्रे। ये देखिए SPRAY, ये देखिए हमने यहाँ पे स्प्रे पढ़ा था ना, ये वाला स्प्रे, वही तो है ये स्प्रे। ठीक है, ये देखिए ये क्या है, TRAY, ट्रे। ठीक है, ये देखिए आगे देखते हैं। ये देखिए ये भी कुछ बोल रहा है ना, यहाँ पे हमने पढ़ा था, ये वाला हमने पढ़ा था, है ना। ये क्या बोल रहा है, ये कुछ बोलने की जो बोलना चाह रहा है ना, तो इसको हम क्या बोलेंगे, SAY से। ये क्या है, WAY वे, और PLAY प्ले। कितना आसान है बच्चों रीडिंग करना। ये सब जब आप प्रैक्टिस करोगे तब आएगा। ठीक है, इससे आप फिर से एक बार हम लोग को रिवीजन कर लेते हैं। ठीक है, तो बच्चों चलिए एक बार फिर से प्रैक्टिस कर लेते हैं। ठीक है, ये देखिए ये क्या है, PLAY प्ले। ठीक है, पी से प हुआ ना, तो प्ले, LAY ले, प्ले। ठीक है, SAY से,
TRAY ट्रे, WAY वे, SPRAY स्प्रे। ठीक है बच्चों, ये देखिए PRAY प्रे, FAY फे, NAY ने, SLAY स्ले, MAY में, RAY रे, BAY बे, JAY जे, BRAY ब्रे, HAY हे। बच्चों आप लोग पढ़ रहे हो ना मेरे साथ? पढ़ना है बच्चों, ठीक है। आगे देखिए, ये क्या है? GRAY ग्रे, FRAY फ्रे और SAY से। ठीक है बच्चों, ये फिल इन द ब्लैंक्स है, ये सेम यही है यहाँ पे, जैसे PRAY प्रे, SPRAY स्प्रे, है ना, TRAY ट्रे, SAY से, WAY वे और PLAY प्ले। ठीक है बच्चों, तो इसको प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है, और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। ठीक है बच्चों, और आप लाइक करना भूल जाते हो ना, आप लाइक भी करना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब करना। और हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय बच्चों।